हेलो फ्रेंड्स, आज रमज़ान का दूसरा दिन है और आज हम रमज़ान स्पेशल में चिकन पकोड़ा बनाएंगे। और हाँ, तो फिर अभी हम बनाएंगे और अम्मी हमको आपको बोलेगी क्या क्या सामान लगेगा उसमें। तो फिर अभी अम्मी को पूछते क्या क्या। हाँ, तो फिर चिकन पकोड़ा में लगेगा चिकन, कांदा, पत्ता गोभी, हरी मिर्च, 2 अंडे, काली मिर्च, बेकिंग पाउडर, हाफ कटोरी कॉर्नफ्लावर, बेसन और नमक। ये आप लोग ने देख दिया क्या क्या इंग्रेडिएंट लगेंगे अभी। तो फिर अभी आपको दिखाते कैसा क्या बनाते, ठीक है। हाँ, अभी चिकन ले रहा हूँ मैं। कांदा मैंने 2 छोटे छोटे कांदे लिए। आप लोग आपके हिसाब से कांदा लेना, जैसे चिकन वैसा कांदा लेना पड़ेगा। पत्ता गोभी, ये भी सेम उसके जैसा ही जैसा लगेगा। हरी मिर्च, आपका टेस्ट के हिसाब से आप मिर्ची लो। अभी काली मिर्च डालेंगे। नमक स्वाद अनुसार। अच्छे से मिक्स कर लेना जब तक एकदम पूरा अच्छे से सब मिक्स ना हो जाए तब तक। हाँ, तो अभी आप लोग देख सकते हैं कैसे मिक्स हो गया अच्छे से एकदम एक दूसरे से। और अभी हम लोग ये कॉर्नफ्लावर और बेसन डालेंगे। अभी फिर से हम लोग थोड़ा थोड़े करके कॉर्नफ्लावर ऐड कर रहे हैं। जैसा भी आप लोग देख सकते हैं, मतलब आप भी देख रहे हो ना कैसा क्या रिक्वायरमेंट रखेगा, क्योंकि एक बार में तो हम बोल नहीं सकते कैसा क्या। तो फिर थोड़ा थोड़ा करके जैसा जैसा लगेगा आप उसमें ऐड करते जाना, ठीक है। हाँ, तो अभी आप देख सकते हैं कैसे अच्छे से एकदम एक दूसरे से मिक्स हो गया। और अभी हम लोग अभी इसमें बेसन ऐड करेंगे। अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही, अभी बाद में ऐड करना हो तो फिर से ऐड करेंगे। आप भी वैसे देख देख के कर लेंगे। फिर से हम बेसन ऐड कर रहे, देख सकते अभी हमको ऐड करना पड़ेगा वरना इतना मिक्स नहीं हो रहा। और आप ये भी देख सकते हैं हम लोग ने ये भी चेंज कर दिया क्योंकि वो छोटा हो गया। आप लोग समझ ही गए रहेगी कि वो छोटा पड़ गया, इसलिए हम लोग ने चेंज कर दिया। आप लोग का भी ऐसा हो सकता है तो फिर आप भी चेंज कर लेना, कुछ प्रॉब्लम होगा नहीं उसमें, ठीक है। जैसा आप लोगों ने सुन ही लिया, अम्मी ने बोला 2 घंटा भी रखना पड़ेगा उसको ऐसा ही। उसके बाद हम वापस से इसको फ्राई करेंगे। तो फिर मिलते हैं 2 घंटे बाद। तो फिर अभी 2 घंटे हो चुके हैं, अभी आप देख सकते हो। और इसको हम लोग ने फ्रिज में रखा था। मैं बोलना भूल गया था कि फ्रिज में रखना है, लेकिन आप इसमें फ्रिज में रखो 2 घंटे के लिए, उसके बाद निकालो। और अभी ऑयल भी गर्म हो चुका है, तो फिर अभी हम लोग इसको फ्राई करेंगे। चलो देखते हैं कैसा होता है। और गैस को हाई फ्लेम में रख देना, जल्दी हो जाएगा। अभी आप गैस को हाई फ्लेम में रखो, पर जब ऑयल एकदम गर्म हो जाएगा ना तभी आप उसको मीडियम फ्लेम में कर देना, तो फिर के अंदर भी अच्छे से एकदम पक जाएंगे। तो फिर वो भी
ये आप देख सकते हो ऑयल धीरे धीरे हमारा भी गर्म हो रहा है। अभी आप देख सकते हो कैसे हमारे पकोड़े सब फूल गए। तो फिर अभी हमारा ये हो चुका है, देख सकते हो आप कैसे अच्छे से गोल्डन कलर आ चुका है इनमें। और मुझे अभी कोथिंबीर पसंद नहीं है इसलिए अम्मी ने नहीं डाला इसमें, लेकिन आपको अभी कोथिंबीर, गाजर और शिमला मिर्च पसंद हो तो आप इसमें ऐड कर सकते हो। आपका जो भी फेवरेट वेजिटेबल रहेगा आप उसमें ऐड कर सकते हो। और जो हम लोग ने वो बीच में मिक्स करके आपको बोला था ना 2 घंटे फ्रिज में रखने को, तो आप उसको जितने घंटे रखोगे वो उतना अच्छा रहेगा। जितना आप घंटे ज़्यादा रखोगे उतना वो चिकन अंदर से सॉफ्ट हो जाता है। तो फिर आपकी मर्ज़ी आप कितना घंटे रखोगे, जितना घंटे रखोगे उतना अच्छा रहेगा। लेकिन